अगर हम मीडिया के अलावा अगर और की बात करें, जैसे कि सारा भी दिवाली आ रहा है, दिवाली में बहुत सारे पटाखे जहाँ पे बंद करे गए, उसके बारे में एज एन एक्टर। यार एज एन एक्टर हम ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हुआ। जो फटाके फूले उसके पीछे फटाका फोड़ना चाहिए, जो फटाके जलाए उसको मारो। मेरे भाई, दिवाली का मतलब होता है खुशियां मनाना। दिवाली का मतलब होता है आपस में एक दूसरे को हेल्प करना। जैसे ईद होती है कि पड़ोसियों को चीज़ें भिजाओ, इसको भिजाओ, बच्चों को खुश करो। पटाखे बच्चों के लिए होते हैं, वो छोटे वाले वो भी अब नहीं जला सकते, क्योंकि चाइना ने यहाँ पे सारे चाइनीज़ फटाके भेजे हुए हैं जिसके अंदर सारा बारूद जो है वो गलत किस्म का है, जिससे टीबी, अस्थमा ये सब की बीमारियाँ फैलने वाली है। तो ये हिंदुस्तानियों को समझ में नहीं आएगा। ये चाइना को गालियाँ देंगे, पाकिस्तान को गालियाँ देंगे, लेकिन इकोनॉमी चलेगा, धंधा होगा, पैसा कमाया जाएगा, मोदी वहाँ जाएगा, खाना खाएगा, सोएगा, नवाज शरीफ के गले मिलेगा, लेकिन हमको बोलता है पाकिस्तान से नफरत करो।